कृष्ण। मैं मेघना भाटिया मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। हमारे आज के रहन सहन और हमारी दिनचर्या से हमें कई बीमारियाँ घेर लेती है और हम तुरंत डॉक्टर के पास चले जाते हैं। एलोपैथिक दवाइयों से हमें इफेक्ट तो पड़ता है पर साइड इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए आज हम घरेलू रसोई की चीज़ों से हमारा इलाज करेंगे। ये वही इलाज है जो हमारी दादी नानी और उनकी दादी नानी उन्हें बताया करती थी। आज मैं आपको खांसी का एक अचूक उपाय बताऊंगी। उसके लिए हमें चाहिए एक लोहे की कढ़ाई, काला नमक, हल्दी और 1 कप पानी। 1 कप पानी में लगभग 100 मिलीलीटर पानी आ जाता है। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को 2 से 5 मिनट तक गैस पर रहने देंगे। गैस को हाई और मीडियम नहीं करना है, लो फ्लेम पर ही रखनी है। अब ये देखिए 2 से 3 मिनट के अंदर ये कढ़ाई अंदर से लाल हो गई है। थोड़ी सी गहरी लाल हमें जैसे ही नजर आएगी हम ये पानी लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। देखिए ऐसे छम से आवाज आएगी। उसके बाद इसमें एक चुटकी, 1 पिंच हल्दी डालेंगे और 1/4 चम्मच काला नमक डालेंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। लगभग 2-3 उबाल आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और बड़ी सावधानी से इसे कप में निकालेंगे। देखिए ये हमारी खांसी की दवाई तैयार हो गई है। ये 1 कप लोहे का गर्म पानी हमें पीकर आधे घंटे के लिए चद्दर ओढ़कर सो जाना है। पंखा और एसी ऑफ कर देना है। आधे घंटे तक चद्दर नहीं हटाना है। 3 दिन तक लगातार ऐसा ही पानी पीना है हमें और हमारी खांसी छूमंतर हो जाएगी। इसे हम छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। 6 से 12 साल तक के बच्चों को आधी मात्रा में आधा कप पानी 50 मिलीलीटर पानी में और 3 से 6 साल तक के बच्चों को 1/4 कप पानी 25 मिलीलीटर पानी में ऐसे ही प्रोसेस में बनाकर 3 दिन देंगे तो उनकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी। जिन्हें बार बार खांसी हो जाती है उनके लिए एक सुझाव है, अगर खाना खाने के बाद 1 से 1.5 घंटे तक वो पानी नहीं पिए तो उन्हें बार बार खांसी होनी बंद हो जाएगी। इस उपाय को अपनाने से उन्हें खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने अनुभव हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।